आज आपके पास लेकर आ गया एक टेडी बियर सी पर्शियन कैट। ये देख सकते हो भाई, बहुत ही प्यारी सी बच्ची है, एकदम फर क्वालिटी बहुत बढ़िया है भाई। ये हमारी रशियन ब्लू कलर में फीमेल, फेस चेक कर सकते हो भाई, बिल्कुल टेडी बियर जैसी फीमेल है भाई। जैसे कि मैंने बताया, इतनी ऐसा क्यूट पर्शियन कैट है भाई, और क्वालिटी आपको बहुत ही ज्यादा प्यारी मिलने वाली है भाई। आज जो हमारी बच्ची की एज होने वाली है भाई, वो होने वाली है पूरे 2 महीने, और बहुत ही ज्यादा प्यारी क्वालिटी है भाई, बहुत ही ज्यादा प्रीमियम। ये देख रहे हो, इसकी जो चिन पे भाई वाइट है, इसको और ज्यादा क्यूट बना रहा है। और ये पर्शियन कैट में भाई हाई क्वालिटी आती है, ठीक है। इसका जो फेस है भाई, वो होने वाला है सेमी पंच फेस, जो कि एक बहुत ही प्यारा सा फेस है। और इस टाइम रशियन ब्लू कलर ट्रेंडिंग में चल रहा है, ठीक है। बहुत एक्टिव फीमेल है, बहुत ज्यादा प्यारी बच्ची होने वाली है हमारी, गुड्डे जैसी है भाई, एकदम गुड्डे जैसी। तो भाई जिसको भी लेनी है मेरे को जल्दी से बताना। और मेरे पास सिर्फ और सिर्फ पर्शियन कैट्स में टॉप क्वालिटी होती है भाई, मेरे पे कोई भी मिक्स ब्रीड नहीं होती। वो आपको देखने में पता लगा होगा कि यार बच्ची कितनी ज्यादा एक्टिव है, क्या हरकतें कर रही है। ये चेक कर सकते हो कितनी जबरदस्त क्वालिटी होने वाली है। फर क्वालिटी देख रहे होंगे यार बेबी की, बहुत ज्यादा एक्टिव और एकदम ज्यादा शो। ये चेक करो, एकदम टेडी बियर जैसी बच्ची, और बहुत प्यारी सी क्यूटेस्ट सी कैट जो भी चाह रहे थे, ये बच्ची भाई आपके लिए ही आ चुकी है। क्योंकि इतनी प्यारी बच्ची मिलना बहुत ज्यादा मुश्किल है, आप कहीं भी घूमो कहीं भी कुछ भी, लेकिन ऐसी बेबी, ऐसी क्वालिटी और ऐसी प्यारा सा डॉल सा फेस नहीं मिलेगा भाई। सेमी पंच फेस होने वाला है बच्ची का, बहुत ही ज्यादा गोलू मोलू, और लीडर ट्रेन बेबी है भाई, ठीक है। अगर आप पहले पेट ओनर हो तो आपको तब भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली कि यार ये इधर उधर गंदा तो नहीं करेगी। ये गंदा नहीं करेगी, आप एक जगह लीटर रखोगे वहीं पे ही ये फ्रेश होगी, हर चीज वहीं पे करेगी। जो हम इसको खाना खिला रहे हैं भाई, वो हम इसको खिला रहे हैं मोको किटन, जो कि एक अच्छा फूड होता है भाई, वही हम बच्चे को अपनी देते हैं। क्या होता है भाई, उसमें सारे न्यूट्रिशन मिल जाते हैं। बाकी देख सकते हो बहुत हैप्पी टेल है बच्ची, बहुत ज्यादा एक्टिव, बहुत प्रॉपर शो क्वालिटी में है। तो भाई जिसको भी बेबी चाहिए मेरे को जल्दी से बताओ, ठीक है, आपको होम डिलीवरी कर देंगे। मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। वो कूद के निकल गई।